नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम निकल पड़े हैं एक सुनहरे सफ़र पर बवाल माता मंदिर की ओर। यह जगह अपनी खूबसूरती और प्राकृतिक नज़ारों के लिए जानी जाती है और सबसे ख़ास बात, मौसम आज कमाल का हो रखा है। जैसे ही हमने सफ़र शुरू किया, रास्ते ने ही हमें मंत्र मुग्ध कर दिया। हरे भरे पहाड़, बहते हुए झरने और चारों तरफ फैली हरियाली। ऐसा लग रहा था मानो प्रकृति खुद हमें अपनी गोद में बिठा रही हो। हल्की बारिश और ठंडी हवाओं ने इस सफ़र को और भी खास बना दिया।
फिर हम पहुँचे बवाल माता मंदिर। यहाँ का वातावरण इतना शांत और पवित्र था कि दिल को सुकून मिल गया। लेकिन तभी मौसम ने रंग बदला और तेज़ बारिश शुरू हो गई। बारिश की बूंदें इस जगह को और भी खूबसूरत बना रही हैं। हम मंदिर की सीढ़ियाँ उतरकर पहुँचे एक शानदार झरने की ओर। झरने का नज़ारा वाकई अद्भुत था। तेज बहता पानी, चारों ओर हरियाली और ऊपर से होती बारिश। यह पल सचमुच किसी फिल्मी सीन से कम नहीं लग रहा था।
तो दोस्तों यह था हमारा बावल माता मंदिर का व्लॉग। आई होप आप सभी को ये अच्छा लगा हो, जहाँ मंदिर की शांति, प्रकृति की खूबसूरती और बारिश की रोमांचकता तीनों ने इस यात्रा को यादगार बना दिया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। मिलते हैं अगले सफ़र में, तब तक के लिए धन्यवाद।